मैं तरुण शर्मा आपका आस्था चिकित्सा में सुजोग चिकित्सा में स्वागत करता हूं। हम आज देखेंगे कि 6 की के माध्यम से 1 पॉइंट ट्रीटमेंट हम कैसे कर सकते हैं। जैसे कोल्ड है और जनरल कोल्ड है, आपको जनरल सर्दी हो रही है, तो आप एलाई मेरिडियन में जब हम हमारे लेफ्ट हैंड को देखेंगे तो एलाई मेरिडियन जो है वो हमारे नेल साइड में आएगी। एलाई मेरिडियन में आपने ड्राइनेस को कम करना है। एलाई मेरिडियन ड्राइनेस को कम करना है, तो ड्राइनेस का पॉइंट यहाँ है। एलाई मेरिडियन में जब हम ड्राइनेस को कम करेंगे तो ड्राइनेस को कम करने का मतलब होता है कि अगर हम वहाँ ब्लू कलर यूज़ कर रहे हैं तो ड्राइनेस बढ़ेगी, और अगर रेड कलर यूज़ कर रहे हैं तो ड्राइनेस कम होगी। तो इस जगह पर हमने रेड कलर का यूज़ करना है। रेड कलर का यूज़ करना है, या फिर ड्राइनेस को कम करना है बियोल मैग्नेट को ड्राइनेस के पॉइंट पर यहाँ पर आपने लगा देना है जनरल कोल्ड के लिए। अब अगर कोल्ड के साथ साथ अगर आपको कफ भी हो रहा है, खांसी भी हो रही है, तो एल्ह्यू मेरिडियन में इसी को हम पलटाएंगे तो इसी का दूसरा जो पार्ट होगा वह होगा एल्ह्यू और एलाई मेरिडियन। तो एल्ह्यू मेरिडियन में आपने ह्यूमिडिटी को कम करना है। ह्यूमिडिटी को कम करने के लिए हम कलर जो यूज़ कर सकते हैं वो कर सकते हैं ग्रीन कलर को हमने ह्यूमिडिटी के पॉइंट पर, ह्यूमिडिटी का पॉइंट, यह पॉइंट जो है वह विंड का पॉइंट है और विंड के नीचे ह्यूमिडिटी का पॉइंट है, तो यहाँ पर हम ग्रीन कलर का यूज़ कर सकते हैं। ग्रीन कलर को आपने यहाँ पे लगाना है। और ह्यूमिडिटी को कम करने के लिए भी हमने यहाँ पर बियोल मैग्नेट वाइट साइड से लगाना है। तो इस तरीके से हम 6 की में भी 1 पॉइंट ट्रीटमेंट कर सकते हैं। अभी हमारा इस पर मेरा काम शुरू है, जल्दी हम 6 की 1 पॉइंट ट्रीटमेंट हम शुरू करेंगे। 6 की 1 पॉइंट ट्रीटमेंट, इसमें हम वोमिटिन के लिए, जैसे मैं आपको कुछ एग्जांपल बता रहा हूँ कि वोमिटिन के लिए हम क्या कर सकते हैं। एसटी मेरिडियन हमारा जो है एसटी मेरिडियन है। इसमें आपने ह्यूमिडिटी को कम करना है। ह्यूमिडिटी का पॉइंट विंड, ये विंड का पॉइंट है, ये विंड का पॉइंट है, विंड के ऊपर ह्यूमिडिटी का पॉइंट है। यहाँ पर आपने इसको एंटी क्लॉकवाइज आप इस तरीके से प्रेस कर सकते हैं। यहाँ पर आप ह्यूमिडिटी को कम करने के लिए ग्रीन कलर का यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ आपने बियोल मैग्नेट आप वाइट साइड से ह्यूमिडिटी के पॉइंट पर आप लगा सकते हैं। इस तरीके से आप वोमिटिन का ट्रीटमेंट इसमें कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर हम देखें सर्दी के साथ, कोल्ड के साथ अगर हेडेक अगर हो रहा है तो हम क्या कर सकते हैं कि एल्ह्यू मेरिडियन में हॉटनेस को हम कम कर सकते हैं। एल्ह्यू मेरिडियन में हॉटनेस को कम कर सकते हैं। अगर हॉटनेस को कम करना है तो हम इस पॉइंट पर ब्लैक कलर लगाकर हॉटनेस को कम कर सकते हैं एक, और दूसरा हम यहाँ पर बियोल मैग्नेट वाइट साइड से लगाकर इसको कम कर सकते हैं इस तरीके से। साथ ही साथ हम और भी 1-2 पॉइंट्स इसमें हम देखेंगे कि और हम क्या कर सकते हैं। अगर आपको हार्ट में पेन हो रहा है या सैडनेस का फीलिंग हो रहा है, आप सैडनेस का फीलिंग अगर आपको हो रहा है तो आप हार्ट मेरिडियन में आप सैडनेस को कम करने के लिए हार्ट मेरिडियन में ड्राइनेस को कम कर सकते हैं। हार्ट मेरिडियन में ड्राइनेस का पॉइंट जो है नीचे की तरफ आएगा,
यहाँ पर ड्राइनेस को कम करना है तो हम रेड कलर का यूज़ यहाँ पर कर सकते हैं। इस तरीके से रेड कलर का यूज़ आपने किया, जिमी से फ्रेश किया और यहाँ पर हम वाइट साइड मैग्नेट यहाँ पर आपने लगा दिया। यह मैग्नेट आपने 4 घंटे लगाने हैं। बियोल मैग्नेट है ये, 4 घंटे मैग्नेट आप लगा सकते हैं। साथ ही साथ जॉइंटिस में हम क्या कर सकते हैं, जॉइंटिस में हम पीलिया नामक जो बीमारी होती है उसमें हम क्या कर सकते हैं, LIV मेरिडियन में ह्यूमिडिटी को हम सिडेट कर जॉइंटिस में हम उपचार कर सकते हैं। ह्यूमिडिटी को LIV मेरिडियन में हमने सिडेट करना है। सिडेट करना है मतलब यहाँ पे हम ग्रीन कलर भी लगाकर ट्रीट कर सकते हैं। साथ ही साथ हम यहाँ पर वाइट कलर का मैग्नेट वाइट साइड स्किन पर इस तरीके से हम कर सकते हैं। एक जनरल प्रॉब्लम्स होता है कॉन्स्टिपेशन का। कॉन्स्टिपेशन में आप 2 चीज़ें कर सकते हैं। LI मेरिडियन में विंड को बढ़ा सकते हैं। LI मेरिडियन में विंड का पॉइंट ये है, यहाँ विंड को बढ़ाना है आपने, तो आपने ग्रीन कलर यहाँ पे लगाया और टोन करना है विंड को। येलो साइड स्किन पर आपने लगाई यहाँ पर। धन्यवाद। आगे भी हम इस तरीके के वीडियो बनाते रहेंगे। 6 की में 1 पॉइंट ट्रीटमेंट हम देख रहे हैं 6 की में। धन्यवाद।